चलो पहले तो ये बताओ कुछ क्वेश्चंस एमसीक्यू, उससे रिवीजन हो जाएगी। व्हेन द ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड बिटवीन एफ एंड 2f ऑफ अ कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है ब्रीफली लिख लो। व्हेन ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड बिटवीन एफ एंड 2f ऑफ अ कॉन्वेक्स लेंस द इमेज फॉर्म्ड इज, ऑप्शंस आर एट फोकस, एट 2f, बियॉन्ड 2f, बिटवीन एफ एंड ओ। कहां पे बनती इमेज? Beyond 2f, so C part will be correct. Beyond 2f, magnifying power of a concave lens, लिखो। Magnifying power of a concave lens is options are always greater than one, always less than one, always equal to one, can have any value. Fourth option is can have any value. क्या आंसर है आप क्या कह रहे हो? ऑलवेज लेस देन वन बिकॉज इट फॉर्म्स डिमिनिश्ड इमेज ऑफ द ऑब्जेक्ट। तो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला बताओ। वन ओवर एच, एच टू ओवर एच, H2 over H1, size of image over size of object, ठीक है? तो इसलिए क्योंकि size of image is always less than size of object, in this case magnification is always less than one. Next लिखिए large number of thin strips of black paint, large number of thin strips of black paint are made on the surface of a convex lens, are made on the surface of a convex lens of focal length 20 centimeters, ठीक है, on the surface of a convex lens of focal length 20 centimeter to catch the image of a white horse, to catch the image of a white horse, image of a white horse, the image will be options are a zebra of black strip, B part a horse of black strips, C part a horse of less brightness, and D part a zebra of less brightness. Horse of less brightness, why? But because ये same question हमने किया कि half portion हमने lens का उसको कर दिया, blacken कर दिया है, तो full image will be formed, full size image will be formed, but of less brightness. So it will be C option, that will be a horse of less brightness. नेक्स्ट लिखो, यू आर गिवेन थ्री मीडिया ए बी सी ऑफ रिफ्रैक्टिव इंडिसेस 1.33, 1.46 and 1.65 and 1.46. द मीडियम इन विच द लाइट विल ट्रेवल फास्टेस्ट इज, मीडियम इन विच द लाइट विल ट्रेवल फास्टेस्ट इज द वन हैविंग लीस्ट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, सो यस इट विल बी ए, दैट इज 1.33. सो ऑप्शंस आर ए बी सी और इक्वल इन ऑल द थ्री मीडिया, ऑप्शंस आर ए बी सी और इक्वल इन ऑल द थ्री मीडिया, सो आंसर इज, एक मिनट, लाइट विल ट्रेवल फास्टेस्ट, यहाँ इन्होंने बी दिया हुआ है आंसर, बी तो मैक्सिमम है तो उसमें तो स्लोएस्ट होगी, हाँ यहाँ आंसर गलत है, ए ही आएगा आंसर आपका। नेक्स्ट लिखो, अ स्फेरिकल मिरर एंड अ स्फेरिकल लेंस each have a focal length of -10 cm,
-10 cm. The mirror and lens are likely to be both concave. When an object, next है तो answer है both concave. Concave की focal length negative होती है, lens की भी, mirror की. When object moves closer to a convex lens, when an object moves closer to a convex lens, the image formed by it shifts. The image formed by it shifts. Options are away from the lens, it will shift away from the lens. B part towards the lens. C part first towards and then away from the lens. And D part first away and then towards the lens. Kya hoga? When an object is brought closer to convex lens, image formed by it shifts. Away from the lens, towards the lens, first away, then towards, and first towards and then away. जो भी है. चलो क्या? No. Away from the lens. A part. देखो कैसे. First case था. Table बनाते हैं convex lens की image formation पर. ये है object distance. Object कहाँ पे है? और ये है इमेज कहाँ पे. ऑब्जेक्ट है पहले इंफिनिटी पे, इमेज है फोकस पे. उसके बाद बियॉन्ड 2f है और इमेज इज बिटवीन 2f एंड 2f. देन एट 2f है, एट 2f. देन बिटवीन f एंड 2f, बियॉन्ड 2f. At f, at infinity. बस बहुत है इतना करने के लिए. अब हम क्लोज लेके आ रहे हैं. अब ये पहले फोकस पे थी, फिर बिटवीन f एंड 2f, फिर 2f पे चलेगी, फिर बियॉन्ड चलेगी, फिर इंफिनिटी पे चलेगी. तो अवे जा रही है ना, तो ड्रॉ दिस टेबल. सो इट इज गोइंग अवे फ्रॉम द लेंस. ए पार्ट इज करेक्ट, इट्स गोइंग अवे. Okay, write the next one. If the power of a lens is -2 diopter, the focal length is if power of a lens is -2 diopter, the focal length is, options are +50 cm, dekh lo, +50 cm, -100 cm, -50, +100 cm. हाँ, तो कौन सा लेंस है पहले? नेगेटिव दिया ही हुआ है, कंकेव लेंस है, -2. तो फोकल लेंथ इज 1/(-1/2), दिस इज मीटर. सो टू कन्वर्ट इट इनटू सेंटीमीटर, 1 meter वी विल पुट इक्वल टू 100 cm. -50 cm, सी पार्ट, दैट इज करेक्ट आंसर. ठीक है, तो टेक केयर ऑफ द यूनिट ऑलवेज. अगर आपने उसको 5 जो आंसर आया आपका 0.5, उसको ऐसे ही सेंटीमीटर लिख दिया, इग्नोर कर दिया कि वो मीटर में है, तो गलत हो जाएगा. लिखो द रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर इज 1.33. रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर इज 1.33. द स्पीड ऑफ लाइट इन वाटर विल बी, the speed of light in water will be 3×10⁸. ये तो speed of light in air है, water में पूछा है. कौन सा मामला use करोगे? mu is equal to c/v. चलिए use करिए उतनी देर. options are yes, 2.25×10⁸. So v उधर ले जाओ, mu इधर ले आइए. Speed of light in water you have to find.
Now C is 3 into 10 raised to power 8 and refractive index is given 1.33. So on solving you get 2.25 or 26 whatever into 10 raised to power 8 meter per second. So you got a result from here that speed of light in air was 3 into 10 raised to power 8. In water it reduces to 2.25 into 10 raised to power 8. And this is the speed in glass, 2 into 10 raised to power 8, still denser medium. ठीक है तो वो rarer था, ये उससे डेंस है, ये उससे डेंस है. तो स्पीड कम होती जा रही है. तो स्पीड ऑफ लाइट इज डिक्रीजिंग इन डेंसर मीडिया ऑन एंड ऑन. दिस इज द कॉज ऑफ रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, दिस इज द कॉज ऑफ बेंडिंग ऑफ लाइट. ओके, राइट डाउन. An object is situated. An object is situated at a distance of f by 2. An object is situated at a distance of f by 2. F by 2. From a convex lens of focal length f. From a convex lens of focal length f. Distance of the image will be, distance of the image will be, options are f by 2, f by 3, f by 4 या फिर minus f. तो ये आपको v निकालना है. Use length formula simply 1 over f is 1 over v minus 1 over u. Find 1 over v from here. Use length formula. अब u उन्होंने दिया f by 2 का f by 2 ले लो. So 1 by v is 1 by f plus 1 by u. So d part is correct. V is minus f. D part is correct. D part is correct. Okay, fine. अब देखो एक ही आना. अब तो मार्क्स बहुत अच्छे आने चाहिए. सो आई होप दिस लॉजिक इज क्लियर टू यू. ओके, राइट कंपाउंड स्लैब फॉर्मूला. नाउ क्वेश्चन बेस्ड ऑन दैट, द रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ, ये ग्लास का तुमने किया ही हुआ है, दूसरा ले लो. द रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ डेंस फ्लिंट ग्लास इज 1.65. एक मटेरियल दिया हुआ है आपको, फ्लिंट ग्लास. रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 1.65. एंड फॉर एल्कोहल इट इज 1.36 विद रिस्पेक्ट टू एयर. दोनों का विद रिस्पेक्ट टू एयर दिया हुआ है. फॉर एल्कोहल इट इज 1.36 विद रिस्पेक्ट टू एयर. The refractive index of dense flint glass with respect to alcohol is, options are, this the refractive index of flint glass with respect to alcohol will be 1.31, 1.21, 1.11, 1.0. So bataiye kya option hai. Compound slab formula, we had found refractive index of glass with respect to water using, but kisko kisse divide karna. आपको निकालना है ग्लास का विद रिस्पेक्ट टू एल्कोहल, एल्कोहल है ना. तो ऊपर किसका आएगा, ग्लास का विद रिस्पेक्ट टू एयर ओवर एल्कोहल का विद रिस्पेक्ट टू एयर. तो ग्लास का 1.65 ओवर 1.36. वैसे भी अगर आप 1.36 अपॉन 1.65 करते हो तो आई थिंक 0 पॉइंट समथिंग आएगा आपको. वो तो किसी ऑप्शन में है ही नहीं.
है ना, तो आपको पता आइडिया हो ही जाएगा कि पहले उसको ही लेना। तो ये आंसर आपका 1.21, तो ये आंसर इज 1.21। विद रिस्पेक्ट टू जिसके है ना वो नीचे है, मेन ये है सबस्क्रिप्ट, इसको हम पहले बोलते हैं ना रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास विद रिस्पेक्ट टू, तो ग्लास का ओवर विद रिस्पेक्ट टू एल्कोहल। तो दिस इज कंपाउंड स्लैब फॉर्मूला। हाँ, रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, और दूसरा जो विद रिस्पेक्ट टू है उसको एब्सोल्यूट कहते हैं, हमने किए हैं दोनों टाइप। नेल्स लॉ आता ही है आपको, म्यूजिकल टू साइन आई अपॉन साइन आर, क्यों नहीं आएगा, आ सकता है। ओके, लेट्स डू अनदर क्वेश्चन, केस स्टडी टाइप क्वेश्चन, उसमें न्यूमेरिकल भी आ जाएगा आपका। यस, शिवानी वांटेड टू study the formation of different types of images by spherical lenses. So she bought two lenses X and Y, out of which when an object is placed 10 cm in front of lens X, note karo yahan se, object is placed 10 cm from lens X, the image is real inverted magnified. 10 cm in front of lens X, the image is real inverted magnified and formed at a great distance. हाँ, ये convex ही होगा, real बन रही है तो, है ना? But when the same object is placed 10 cm in front of lens Y, the image formed is real inverted and of same size as the object. दोनों ही convex हैं, बस एक ही image magnified बना रही है, एक केस में same size की बन, मतलब दूसरे केस में तो वो 2f पे होगा ना, और उसमें वो बिटवीन f एंड 2f होगा जो मैग्नीफाइड रियल इमेज बन गई। तो दे आर आस्किंग क्वेश्चंस, फर्स्ट है व्हाट इज द फोकल लेंथ ऑफ लेंस x, x लेंथ की फोकल लेंथ ऑप्शंस आर 10 सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर, 20 सेंटीमीटर और 15 सेंटीमीटर। हाँ जी, बता सकते हो आप लेंस एक्स की फोकल लेंथ क्या है? फॉर्म दैट अ ग्रेट डिस्टेंस, मतलब इंफिनिटी पे बन रही है इमेज, इसका मतलब ये फोकस वाला केस है ना, तो इसकी फोकल लेंथ वही है जो यू है, ऑब्जेक्ट को फोकस पे ही रखा गया है, इसका मतलब यू है इसकी, इसकी फोकल लेंथ है 10 सेंटीमीटर, कन्वेक्स लेंस है तो पॉजिटिव है, तो फोकल लेंथ इज 10 सेंटीमीटर। व्हाट इज फोकल लेंथ ऑफ लेंस वाई, सेम साइज की इमेज है, अब आपको वो तो पता लग ही गया है, तो एफ मिरर है कि लेंस है ना, मैं तो पलवार वाली उसका हाफ कर दोगे अब, है ना, तो कितना हो गया 5 सेंटीमीटर, ठीक है। व्हाट इज द फोकल लेंथ ऑफ लेंस वाई, वो हो गया 5 सेंटीमीटर। थर्ड क्वेश्चन है विच वन ऑफ द फॉलोइंग मटेरियल्स कांट बी यूज्ड टू मेक अ लेंस, ये तो एनसीईआरटी का ही ले लिया उन्होंने, क्ले, ग्लास, प्लास्टिक, बोथ ए एंड सी, सुनते नहीं हो ना ध्यान से, बोथ ए एंड सी, प्लास्टिक भी है ना, क्ले, ग्लास, प्लास्टिक, बोथ ए एंड सी, तो ये आएगा क्ले ही आएगा, प्लास्टिक में से भी तो हो सकती है, वो भी तो ट्रांसपेरेंट होता है, आपको कंफ्यूज कर रही हूँ ना, ये देखो बैठे कैसे हो, पहले ओनली क्ले वही है ये। लीनियर मैग्निफिकेशन प्रोड्यूस बाय लेंस वाई कैन बी लेस देन वन और मोर देन वन, लेस देन और इक्वल टू वन, लेस देन वन और मोर देन वन और इक्वल टू वन, मोर देन वन और इक्वल टू वन, वाई लेंस जो है उसकी मैग्निफिकेशन इक्वल टू वन होगी, पर इक्वल टू वन वाला कोई ऑप्शन है नहीं है, मोर देन वन और इक्वल टू वन, मोर देन वन कैसे,
उसमें तो 2f पे बनी है ना, सेम साइज की बनी है, तो ये इक्वल टू 1 होनी चाहिए यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट है फिफ्थ क्वेश्चन। लेंस x प्रोड्यूसेस अ मैग्नीफिकेशन ऑफ +5। द ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड वेयर? बियॉन्ड 2f1, लेस देन 2f1, बिटवीन f1 एंड 2f1 एट फोकस। कहाँ रखी गई है? The lens X produces magnification of +5. Where is the object placed? Beyond 2f1 at distance less than f1, between f1 and 2f1 at focus. Lens X कह रहे हैं ना, convex lens है, तो वो magnification 5 की produce कर रहा है, तो वो between f and 2f वाला ही case होगा। कौन सा केस? अच्छा +5 मैग्नीफिकेशन, नहीं कुछ नहीं बताया, नहीं नहीं +5 बताया, प्लस मतलब वर्चुअल इमेज, तो इसका मतलब बिटवीन एफ एंड ओ है, तो लेस देन f1। बी पार्ट आएगा, ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड एट अ डिस्टेंस लेस देन f1। लिखो इसका क्वेश्चन, लिखो पहले। लेंस एक्स प्रोड्यूसेस मैग्नीफिकेशन ऑफ +5। Where is the object placed? Options are beyond 2f1, at less than f1, between f1 2f1 and at focus. कहाँ पे होगा? अब जब +5 है magnification, plus का मतलब virtual image है और 5 मतलब काफी magnified है, तो only in the last case convex lens forms virtual erect and magnified image. वो कब होता है, कौन सा केस होता है? When the object is kept between F and O, तो हम बोलेंगे आप focal length कितनी है इसकी? 5, तो less than F1 पे आपका होगा। focal length 10 है कि 5 है? 10 है, तो less than F1 focus के अंदर अंदर के distance के लिए image magnified होगी। नेक्स्ट लिखो, इफ पावर्स ऑफ टू लेंसेज L1 L2, इफ पावर्स ऑफ टू लेंसेज L1 एंड L2 आर इन द रेशियो 4:1, आर इन द रेशियो 4:1, व्हाट वुड बी द रेशियो ऑफ फोकल लेंथ ऑफ L1 एंड L2? व्हाट वुड बी द रेशियो ऑफ फोकल लेंथ ऑफ L1 एंड L2? आंसर है 4:1, 1:4, 2:1, 1:1, 1:4. रीजन? हाँ, क्योंकि फोकल लेंथ इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू पावर, तो अगर वो रेशियो 4:1 है पावर्स की, तो फोकल लेंथ की रेशियो 1/4 आ जाएगी। ठीक है, चलो एक न्यूमेरिकल करते हैं कन्वेक्स लेंस का। अब नॉट MCQ, अब एक न्यूमेरिकल करते, स्टेटमेंट लिख दो बोर्ड पे। क्यों? अच्छा चलो, कन्वेक्स लेंस, लिखो एन ऑब्जेक्ट ऑफ हाइट 5 सेंटीमीटर फॉर्म्स अ 4 सेंटीमीटर हाई रियल इमेज of an object when kept in front of a convex lens of focal length 30 centimeter
find the distance from object, find the distance of object from the image, find distance of object from the image, focal length 30 centimeter from a convex lens of focal length 30 cm. So it's a different kind of numerical. चलो देखते हैं कैसे आप सॉल्व करते हो. पहले गिवन के आपको हाइट्स गिवन है, वहां से क्या आ जाएगा मैग्निफिकेशन. चलो मैग्निफिकेशन निकालो. हाइट एच वन इज, हाइट कितनी है 4 और इमेज 5, मैग्निफाइड बन रही है. ठीक है, अब कन्वेक्स लेंस है, मैग्निफाइड इमेज बना रहा है. तो रियल इमेज बोला ना, रियल है. हाँ जी, फिर डिमिनिश्ड इमेज है, फिर तो इमेज जो है वो स्मॉलर बन रही है. स्मॉलर रियल इमेज का एक ही केस है, बियॉन्ड 2f1, है ना. चलो उसको पहले हम करते हैं, मैग्निफिकेशन निकालते हैं. इज इक्वल टू प्लस v बाय u फॉर अ लेंस, माइनस 4 बाय 5 इज v बाय u. तो यहाँ से v और u में रिलेशनशिप आ गया आपके पास, ये आ गया आपके पास. और क्या गिवन है आपको, फोकल लेंथ. नाउ यूज लेंस फॉर्मूला. थर्टी सेंटीमीटर माइनस यहां से यू आ जाएगा, यू निकालिए. U आ गया. अब V निकाल लो. V आपका पॉइंट्स में आएगा. हाँ, कौन सा, वो ही लगाया, दोबारा क्यों करना है. बस अब ये इसमें पुट कर दो, पॉइंट्स में आएगी. अब पर निकालना है कि आपको डिस्टेंस बिटवीन ऑब्जेक्ट एंड इमेज यू प्लस वी, मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड इग्नोरिंग साइन, डिस्टेंस बिटवीन यू एंड वी ऑब्जेक्ट एंड इमेज वो निकालना है. तो रीड द क्वेश्चन केयरफुली. हमेशा आपको पूछा जाता है फ्रॉम ओ ऑब्जेक्ट डिस्टेंस इमेज. अब दोनों के बीच में डिस्टेंस निकालने को कहा है, तो ये 54 पॉजिटिव लोगे आप जब आप ये डिस्टेंस निकालोगे, लेंथ निकालोगे. प्लस ये कितना आ रहा है, वी पॉइंट्स में आएगा 43.2. ठीक है, तो 97.2 भी आ गया आपका दोनों में से. ठीक है, आई होप दिस इज क्लियर टू यू. चलो कल हम करते हैं assertion reason एंड स्टार्ट डूइंग द प्रैक्टिस फ्रॉम सम सैंपल पेपर. ठीक है, ऐसे उसमें ट्विस्टेड क्वेश्चंस होते हैं, उनकी प्रैक्टिस करिए.